So hello YouTube. I have uploaded one video on this keyboard and mouse long ago, and this is TVS. So I will repeat this video in Hindi itself. So this is my long-term review on this TVS Platina Bharat wireless keyboard and mouse combo. So बहुत लोगों के कमेंट्स आ रहे थे कि लॉन्ग टर्म वीडियो बनाओ बिकॉज दिस इज़ अ इंडियन प्रोडक्ट. लोग इजीली इस पे ट्रस्ट नहीं कर सकते कि रिलायबिलिटी और लॉन्ग टर्म ड्यूरेबिलिटी कैसी रहेगी इंडियन प्रोडक्ट की. अक्सर हमने देखा है इंडियन प्रोडक्ट्स को स्टार्टिंग में तो बहुत अच्छे बना सकते हैं हमारे इंडियन इंजीनियरिंग लाइक टाटा कार्स, लेकिन आफ्टर वाइल जो रिलायबिलिटी और जो प्रूवन इंजीनियरिंग बाहर के ब्रांड्स की है लाइक सुजुकी यानी जापानीज़ और जर्मन ब्रांड, उनकी रिलायबिलिटी और ड्यूरेबिलिटी जो जितनी अच्छी है लॉन्ग टर्म तक आपको जो चीज़ जिस ड्यूरेशन तक चलने के लिए बनाई गई है इवन अंडर वियर एंड टेयर वो चलेगी. दैट इज़ द प्रूवन टेक्नोलॉजी एंड द ट्रस्ट वर्दी जापानीज टेक्नोलॉजी. नाउ दिस इज एंड स्पेशली नॉट टॉकिंग अबाउट द कार्स, टॉकिंग अबाउट द इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स. हमारे इंडियन ब्रांड्स बहुत पीछे है क्योंकि उसमें प्रिसीजन की बहुत ज़रूरत रहती है इनटू द इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स. सो लेट्स नॉट वेस्ट मच टाइम. तो मेरी ये वीडियो बहुत अच्छे से रिस्पांस आया आप लोगों का, इसलिए मैंने सोचा कि इस पे और एक वीडियो बनाई जाए कि लॉन्ग टर्म में ये कैसा चल रहा है. सो दिस इज़ TVS प्लेटिना भारत वायरलेस कीबोर्ड एंड माउस कॉम्बो. सो लेट मी स्टार्ट विद द कीबोर्ड. द कीबोर्ड इज़ वेरी ड्यूरेबल, लिटिल बिट ऑन हेवियर साइड. तो आप देख सकते हो इस कीबोर्ड में मुझे कुछ भी दिक्कत नहीं आई, बस ये काइंड ऑफ मैट फिनिश है. सो आप देख सकते हो डर्ट बहुत इजीली अट्रैक्ट करता है. मैंने ये वीडियो बनाने से पहले भी थोड़ा सा इसको वाइप अप किया, फिर भी अंदर थोड़ी सी डर्ट रह गई. सो यू कैन इग्नोर दैट. सो ये एक ड्रॉबैक है इसका. बाकी मुझे आज तक इस कीबोर्ड में कुछ प्रॉब्लम नहीं आया. अभी तक मुझे अराउंड 7 to 8 मंथ्स हो गए इसको परचेस किए हुए और इसमें कोई भी फ्लॉ नहीं है. एक बार मेरे हाथ से सेलफोन इसके ऊपर गिर गया, ऐसे बहुत ज़ोर से आवाज़ आई, मुझे लगा अंदर का कुछ सर्किट अभी चलना बंद हो जाएगा, लेकिन थैंकफुली कुछ भी इशू इस कीबोर्ड में नहीं आया. पहले एक इशू आया था दैट द स्टॉक्स सेल्स जो इन्होंने इसके बॉक्स के अंदर ही दिए थे मुझे, नॉर्मल आई थिंक निप्पो के सेल्स थे और एवरीडे, आई डोंट नो द ब्रांड, बट वो नॉर्मल सेल्स थे. तो मैंने वो जब सेल्स इसमें इस सेल कंपार्टमेंट में डाल दिए तो ये कीबोर्ड स्टार्ट नहीं हो रहा था. इसका लो बैटरी का जो इंडिकेशन है वो स्टार्ट ही था, वो मतलब कीबोर्ड को स्टार्ट होने नहीं दे रहा था इवन दो सेल्स वेयर ब्रांड न्यू. देन मेरे पास ड्यूरासेल के सेल थे, वो मैंने इसमें ट्राई किए, तब जाके कीबोर्ड स्टार्ट हुआ. अब तक फॉर्चुनेटली मुझे सेल रिप्लेस करने की नौबत नहीं आई है. सो इट्स बीन अराउंड 6 to 7 मंथ्स यू कैन से अप्रोक्सीमेटली. और मेरा यूसेज एवरीडे आई यूज़ दिस कीबोर्ड अराउंड 8 hours अ डे एंड विद द कीबोर्ड आई एम प्रिटी सेटिस्फाइड. अब तक मैंने टच टाइपिंग नहीं सीखी है जिस पर्पज़ से मैंने ये कीबोर्ड लिया था, क्योंकि मुझे टाइम नहीं मिला. अभी कीबोर्ड की साउंड क्वालिटी कैसी है और किसी भी बटन में मुझे इशू आया है क्या, तो नहीं, किसी भी बटन में मुझे इशू नहीं आया है. जो डे 1 को जैसा परफॉर्मेंस था वैसे ही सब मैकेनिकल कीज़ ऑपरेट कर रही है. इंडीड इट इज़ मैकेनिकल कीबोर्ड, दिस इज़ डिज़ाइन टू लास्ट फॉर डिकेड्स. कुछ लोगों के पास ऐसी हिस्ट्री है. यही सेम कीबोर्ड आप देखोगे, ये बैंक का कीबोर्ड कहा जाता है क्योंकि सेम कीबोर्ड लोग डे नाइट यूज़ कर रहे हैं फ्रॉम 20 years. ऐसे एग्जांपल्स है. एग्जैक्टली सेम कीबोर्ड, बस उस पीरियड में इसमें MX चेरी ब्लू स्विचेस आते थे, अभी MX चेरी के स्विचेस नहीं आते, लॉन्ग हुआ के स्विचेस आते, विच इज़ चाइनीज़ क्लोन ऑफ MX चेरी बट नॉट एज गुड एज MX चेरी टू बी ऑनेस्ट. अभी कॉम्पिटिटिव मार्केट में इनको सस्टेन करना था और MX चेरी के स्विचेस ये अफोर्ड नहीं कर सकते. अगर ये MX चेरी का स्विचेस डालेंगे तो यही कीबोर्ड मुझे लगता है डबल प्राइस में जाएगा. अभी इसकी मैंने ये 3000 रुपीज़ में लिया था, लेकिन अभी कुछ 300-400 रुपये प्राइस बढ़ गई है, बट स्टिल इट इज़ वर्थ इट. क्योंकि मैंने पहले वीडियो में भी ये कहा था, अब भी यही कह रहा हूँ, अभी तक इस कीबोर्ड को मतलब वायरलेस मैकेनिकल माउस का कॉम्बो आपको कोई भी नहीं मिलेगा इन दिस प्राइस रेंज. बिलो 5000 आपको यही बेस्ट है, वैल्यू फॉर मनी. कीक्रॉन और कुछ प्रीमियम ब्रांड्स के वायरलेस कीबोर्ड्स आते हैं जिसमें इनबिल्ड बैटरी है, लिथियम आयन बैटरी,
विच इज़ रिचार्जेबल बैटरी, तो वो कीबोर्ड्स 5, 6, 7, 10,000 तक जाते हैं। और अगर आपको अच्छी क्वालिटी चाहिए तो 15-20 के आपको डालने पड़ेंगे ओनली इन कीबोर्ड, ओके, वायरलेस कीबोर्ड। सो दैट डजंट मेक सेंस एट ऑल। आप उस प्राइस रेंज में एक अच्छा सा मॉनिटर ले सकते हो। तो कमिंग टू द पॉइंट, ये कीबोर्ड अभी मैंने 6-7 महीने यूज़ किया है, इसमें कुछ भी इशू नहीं आया। इसके प्रोज बताऊँ तो अभी भी जो ये फीलिंग है, ये सेटिस्फाइंग फीलिंग, वो अभी भी वैसी की वैसी है। दैट इज़ द साउंड ऑफ द कीज़ एंड द स्मूथनेस ऑफ दिस कीज़। मैं जब भी किसी कॉल में रहता हूँ और कीबोर्ड से कुछ टाइप करता हूँ तो सामने वाला मुझे पूछता है व्हाट काइंड ऑफ कीबोर्ड यू हैव। सो दैट इज़ हाउ दिस कीबोर्ड इज़। इट्स नॉट टू लाउड दैट इट विल इरिटेट यू, इट्स नॉट एट दैट लाउड, बट बहुत अच्छी साउंड आती है इसमें से। मैं आपको साउंड सुनाता हूँ। The bigger keys, the bigger will be sound. It will make sound while going down. ऊपर आते हो कोई आवाज़ नहीं। वापस दिखाता हूँ। सो इस टाइप का ये कीबोर्ड है। अभी इसके प्रोज तो मैंने बता दिए कि बहुत ही ड्यूरेबल है, बैटरी भी अच्छी जा रही है, अभी तक तो बैटरी रिप्लेसमेंट इसने मांगी नहीं। तो कीबोर्ड के प्रोज हो गए। अभी कीबोर्ड के कॉन्स बताता हूँ। कीबोर्ड के कॉन्स में सबसे मेजर कॉन है, इसमें मल्टीमीडिया कीज़ नहीं है, एक भी मल्टीमीडिया कीज़ नहीं है। एटलीस्ट वॉल्यूम अप वॉल्यूम डाउन और म्यूट तो दे दो, वो तो मैंडेटरी है आजकल। तो मुझे लैपटॉप का कीबोर्ड ओपन रखना पड़ता है साइड पे टू कंट्रोल माई वॉल्यूम वाया 4 फिंगर जेस्चर। तो वो करके मैं कैसे तो करके चला रहा हूँ अभी काम। तो वॉल्यूम के कीज़ मस्ट है, मल्टीमीडिया कीज़ मस्ट है, तो ये उन्होंने स्किप किया है। आई डोंट नो व्हाई, बिकॉज इनकी जो डाई है वो उन्होंने सालों साल चेंज नहीं की। अब भी आप इसका डिज़ाइन देख लो, वही 30 साल पुराना डिज़ाइन है, कुछ भी चेंज नहीं है। इनफैक्ट मैं और एक बात आपको दिखाता हूँ। ये आप देख रहे हो ये होल, दिस इज़ फॉर द वायर्ड कीबोर्ड, ओके। तो वायरलेस में इन्होंने ये होल भी नहीं हटाया, होल भी वैसे के वैसा ही रखा है। ये भी जो होल है वो वायर्ड कीबोर्ड के लिए पंच एंड आया था, वैसे की वैसी पंच एंड आई उन्होंने रखी है, अभी तक कुछ भी चेंज नहीं किया। ये कुछ पोर्ट है वो भी सेम, मतलब इन्होंने ये फ्रेम जो यूज़ किए है ये कीबोर्ड का सब स्ट्रक्चर एग्जैक्टली सेम एज अ प्लेटिना गोल्ड भारत जो कीबोर्ड आता है, प्लेटिना गोल्ड प्राइम या समथिंग, इट इज़ द टॉप ऑफ द लाइन वेरिएंट ऑफ दिस कीबोर्ड। इसमें बहुत सारे मॉडल्स है, तो एग्जैक्टली सेम वो टॉप ऑफ द लाइन ही वेरिएंट है, बस ये वायरलेस है। इन्होंने इसके अंदर एक वायरलेस एडाप्टर डाल दिया है और ये वायरलेस बन गया। और दोनों के लिए एक ही डोंगल है, डोंगल इज़ प्लेस्ड इनसाइड दिस। सो वो आप डोंगल निकालोगे और एक ही पोर्ट में डालोगे, दोनों ऑपरेट हो जाएंगे, दो डिफरेंट डोंगल लेने की ज़रूरत नहीं है। सो दैट इज़ ऑल। डोंगल इसी में आता है, डोंगल से सेपरेटली बाय करने की ज़रूरत नहीं है। वो डोंगल संभाल के रखना, क्योंकि अगर वो गुम हो गया तो ये फेंक देना पड़ेगा। तो दिस वॉज अबाउट द कीबोर्ड। कॉन्स में मैंने ये बताया कि इसको मल्टीमीडिया कीज़ नहीं है। और एक कौन है दैट द बैक स्पेस बटन इज़ वेरी शॉर्ट, बट अभी ऑनेस्टली मैं उसको यूज टू हो गया, सो दैट इज़ नॉट माई कंप्लेंट एनी मोर। आई कैन यूज़ दिस विदाउट एनी इशूज़, बट मल्टीमीडिया कीज़ होनी चाहिए यार। और एक बात है, इसमें प्रिंट स्क्रीन की भी की नहीं है, तो प्रिंट स्क्रीन मुझे बहुत बार लैपटॉप के इससे करना पड़ता है। तो एफ एन की नहीं है, प्रिंट स्क्रीन की है, यहाँ पर प्रिंट स्क्रीन है, लेकिन FN फंक्शन की नहीं है, जो हमारे लैपटॉप के फंक्शन की होती है। उससे आप कुछ शॉर्टकट्स बना सकते हो, लेकिन यहाँ पर वो की नहीं है। बट दैट इज़ नॉट अ मेजर इशू। मुझे डे टू डे लाइफ में जो दिक्कत आती है वो मल्टीमीडिया कीज़ की आती है। दैट TVS शुड लुक इनटू इट। एंड यहाँ पर इतनी सारी जगह पड़ी है, कहीं पर भी कीज़ डाल दो ना, मल्टीमीडिया कीज़, तो उस चीज़ के लिए आपको आपकी डाई चेंज नहीं करनी पड़ेगी, बस पंच आउट होल मारना पड़ेगा और उसमें कीज़ आप इनकॉर्पोरेट कर सकते हो।
Now I have finished the keyboard part. This is the close view if you want to see the keyboard. कुछ इस तरह का लेआउट है को सो काइंड ऑफ एर्गोनॉमिक कीबोर्ड आप इसको बोल सकते हो. बहुत ही इजी है. मेरा हैंड का पेन चला गया. आई डोंट नो दैट वाज बिकॉज ऑफ कीबोर्ड और माउस. नाउ आई विल कम टू द माउस. सो यहाँ पर आप एक मार्क देख सकते हो. तो ये यूसेज का मार्क आया है. सो वियर एंड टीयर का आप आइडिया लगा सकते हो कि बाद में ये माउस कैसा होगा. सो आई डोंट केयर, ये एस्थेटिक है. आई थिंक मैं ये क्लीन कर दूंगा तो निकल भी जाएगा. यस, क्लीन करने पे निकल जा रहा है. तो यू कैन इग्नोर इट, माउस इज़ ओके. सो यहाँ पर आप जो देख रहे हो ये शेप, ये कर्वेचर, दिस इज़ डिज़ाइन सो दैट योर थंब विल बी रेस्टिंग ओवर हियर एंड यू कैन होल्ड दिस माउस लाइक दिस. कुछ इस तरह का शेप है, ऐसा मतलब कर्वेचर दिया है उन्होंने. तो बहुत ही अच्छा एर्गोनॉमिक डिज़ाइन है. मुझे कुछ कमेंट आए थे वर्टिकल माउस के बारे में बताओ. तो वर्टिकल माउस मैंने कुछ टाइम के लिए ट्राई किया है, मतलब ऐसा रख के. ऑनेस्टली अगर आपको फिंगर पेन हो रहा है तो फिर एक बेसिक एक्सरसाइज मैंने यूट्यूब पे ही देखा, दैट यू शुड डू लाइक दिस and increase the flexibility of your fingers. That is the root cause of your finger pain. And another root cause is your cell phone. Don't keep cell phone in your hand for long hours. मतलब एक ही हाथ में मत रखो, हैंड चेंज तो करो एटलीस्ट, लेफ्ट हैंड राइट हैंड. तो वो एक मेजर कॉज था दिस फिंगर पेन का. और मैं यहाँ पर पिन पॉइंट पे कभी कभी फिंगर पेन होता है. दैट इज़ बिकॉज ऑफ because I operate the whole keyboard with only 2 fingers. I am not utilizing all fingers. इसीलिए टच टाइपिंग बहुत नेसेसरी है. आप पूरा यूटिलाइजेशन करोगे आपके हैंड का. मैं बता तो रहा हूँ आपको, लेकिन मैंने खुद नहीं सीखा अभी तक क्योंकि मुझे टाइम नहीं मिला. लेकिन मैं सीखने वाला हूँ. अभी आते हैं इस माउस पे. तो माउस की बैटरी बैकअप इज़ नॉट एट ऑल गुड. इसमें मैंने ड्यूरासेल नहीं डाले हैं, इसमें आई थिंक नॉर्मली सेल्स है. हाँ, ये ओरिजिनल सेल्स आए थे इसके साथ, मतलब इसके पैकेजिंग में. तो मैंने वही सेल डाले हैं. उसके बाद मुझे एक बार ये सेल्स रिप्लेस करने पड़े इन द स्पैन ऑफ 7 months. ओके, सो बैटरी बैकअप इज़ नॉट दैट गुड. और बैटरी बैकअप ये लो होने के बाद कोई इंडिकेशन नहीं देगा, लेकिन ये मिसबिहेव करना स्टार्ट कर देता है. दैट इज़ ऑन माई VDI सिस्टम द माउस पॉइंटर स्टार्ट टू जंप ऑटोमेटिकली. मैंने माउस को टच भी नहीं किया तो फिर भी यहाँ से वहाँ जंप कर रहा था. स्लोली एंड ग्रेजुअली माउस पॉइंटर वाज मूविंग इवन द माउस वाज स्टेशनरी. तो ये एक प्रॉब्लम मुझे आई इस माउस में, लेकिन जब मैंने बैटरी चेंज की तो वो प्रॉब्लम चली गई. सो बैटरी बैकअप इज़ नॉट गुड. और बैटरी अगर लो हो रही है तो एक झटके में जानी चाहिए ना. माउस ऑन ही मत करो आप. ऐसा मिसबिहेव क्यों कर रहा है आपका माउस. तो ये मेरे TVS के पास कंप्लेंट है. बाकी तो कोई कंप्लेंट नहीं है मुझे. आप देख पा रहे हो ये थोड़ी देर में ऑटोमेटिकली डिटेक्ट करता है दैट इट इज़ नॉट कनेक्टेड टू द लैपटॉप एंड इट विल शट ऑफ. सो दैट इज़ गुड थिंग. ये ऑटो शट ऑफ का फीचर मेरे पुराने डेल वाले माउस कीबोर्ड में बंद हो गया. वो एक रूट कॉज है आपकी बैटरी ज़्यादा कंज्यूम होने का. तो आप ध्यान रखो, अगर आपकी माउस की बैटरी बार बार जा रही है तो वो रूट कॉज है. तो वो होने के बाद क्या करेंगे, मैन्युअली इसको ऑफ कर दो शाम को. Then your battery backup will be good. I know this is a extra burden on you that you need to off it, but क्या करना पड़ेगा, नहीं तो फिर बैटरी चेंज करो periodically. सो वो एक फीचर है. ये मुझे एर्गोनॉमिक इसका माउस बहुत अच्छा लगा. हाँ, आई वॉज टॉकिंग अबाउट द वर्टिकल माउस. द वर्टिकल माउस अगर आप एक काम करो, आप यही माउस ऐसा रख के थोड़ा सा ट्राई करो कैसा फील होता है आपके हैंड को. आपको ये इमीडिएटली फील होगा कि ये बहुत ही स्लो मूविंग प्रोसेस है. आपको बिल्कुल भी कंफर्ट नहीं मिलेगा ऐसे माउस होल्ड करने में व्हेन यू आर न्यू टू इट. तो अगर आपका पर्पज़ है कि आपको थोड़ा बहुत दर्द हो रहा है हाथ में और आपको अच्छा सा पोस्चर चाहिए माउस के लिए, तो फिर ये माउस ले लो. इसमें थोड़ा सा टिल्ट है, थोड़ा आपको थम रेस्ट है यहाँ पर. तो इस टाइप का माउस ले लो. डायरेक्टली वर्टिकल माउस में मत जाओ. वो बहुत ही आपको मतलब आपका कल्चर ही चेंज हो जाएगा. आप बोलोगे कि ये क्या लेके बैठा हूँ मैं. तो वर्टिकल माउस बहुत ही अनकम्फर्टेबल रहते हैं और इन लॉन्ग रन यू माइट गेट यूज टू इट, बट मैं रिकमेंड नहीं करूँगा अनलेस एंड अनटिल आपका कुछ फ्रैक्चर वैक्चर हुआ है और आपको
ऐसा ही हाथ रखने के लिए डॉक्टर ने बोला है तो। अदरवाइज़ इससे भी कोई इश्यूज़ नहीं आते। आप एर्गोनॉमिक स्टडी करो, आपकी चेयर के ये आर्म्स इस लाइन में रहने चाहिए, आपके पैर 90 डिग्रीज में रहने चाहिए। वो सब आप अगर हैंडल करोगे, फॉलो करोगे, तो आपको ज़्यादा इशू नहीं होगा। सो दैट इज़ ऑल, दिस इज़ हाउ द माउस लुक्स। ऐसे हम हाथ रख के इसको ऑपरेट कर सकते हैं। मैंने माउस पैड वगैरह कुछ नहीं रखा क्योंकि इस पर ये चल रहा है, ये लेज़र माउस है, इसलिए ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। 1 ईयर की वारंटी आती है, अब तक मुझे कुछ प्रॉब्लम नहीं आया है। स्क्रॉल का भी क्वालिटी आप देखो, बिल्कुल भी नॉइज़ नहीं है, स्मूथ है। ये DPI स्विच है, इसको 1600 DPI तक आप एनहांस कर सकते हो। व्हाट इज़ DPI? सो अगर आप इसको फर्स्ट टाइम कनेक्ट करोगे तो ये स्लो चलेगा। ये एक बार प्रेस करो थोड़ा फास्ट चलेगा, और एक बार प्रेस करो फुल फास्ट चलेगा। मतलब ट्रैवल बढ़ेगा इसका, आपको ज़्यादा माउस हिलाने की ज़रूरत नहीं, थोड़ा सा हिलाने से आप टॉप टू बॉटम कॉर्नर मूव कर सकते हो। लेकिन उसके लिए आपका माउस हैंडलिंग कैपेबिलिटी प्रो होना चाहिए, इतने हाई स्पीड पे अगर आपको माउस यूज़ करना है। और आपके पास अगर बिगर स्क्रीन है तो फिर वो हाई स्पीड पे आप यूज़ कर सकते हो। सो दैट इज़ द प्रो। दिस इज़ नॉट कॉन्फ़िगरेबल, आप इसको कॉन्फ़िगर नहीं कर सकते। कुछ हाई एंड माउस में आप कॉन्फ़िगर कर सकते हो एज़ पर योर टेस्ट। लाइक समझो मुझे वॉल्यूम अप डाउन करना है तो मैं वॉल्यूम अप डाउन कर सकता हूँ इसको इससे कॉन्फ़िगर, लेकिन इसमें वो फीचर नहीं है। इससे आप बस ब्राउज़र में प्रीवियस एंड नेक्स्ट वो हैंडल कर सकते हो। वेब पेज मतलब फॉरवर्ड एंड बैक वो हैंडल कर सकते हो। बाकी इससे स्क्रॉल कर सकते हो, इससे DPI चेंज कर सकते हो। बाकी कुछ ऐड ऑन फीचर नहीं है इसमें, दिस इज़ नॉर्मल माउस। सो बैटरी बैकअप के सिवाय इस माउस में भी मुझे कुछ कंप्लेंट नहीं है, माउस भी अच्छे से चल रहा है। स्पेशली एक बात मैं आपको बताता हूँ, ये माउस अगर आप सेपरेटली लेने जाओगे तो समथिंग अराउंड 650 रुपीज़ है ये माउस। और अगर ये आप वायर्ड वाला कीबोर्ड लेते हो तो वायर्ड वाला ही कीबोर्ड आपको समथिंग अराउंड 2500 रुपीज़ मिलेगा, यही एग्जैक्टली सेम मॉडल वायर्ड। तो आपको वायरलेस माउस और वायरलेस कीबोर्ड मिल रहा है, मैकेनिकल कीबोर्ड। ओके गाइज, एंड दैट टू विथ ब्रांड नोन फॉर रिलायबिलिटी। तो आपको और क्या चाहिए? 3-3.5 रुपये में आपको ये सब कॉम्बो मिल रहा है, वो भी वायरलेस। आप लॉजिटेक का लेने जाओगे, वो कंफर्ट के नाम के नीचे आपको थोड़ा सा यहाँ पर हैंड रेस्ट दे देंगे, और उनके वो MK345 शायद मॉडल है, वो 4-5 हज़ार को जाता है आपका माउस एंड कीबोर्ड का कॉम्बो। उसमें कुछ एड ऑन फीचर भी नहीं है, और वो लिटरली मेम्ब्रेन कीबोर्ड है। आप मेम्ब्रेन कीबोर्ड को इतना पैसा वेस्ट करने से अच्छा ये मैकेनिकल कीबोर्ड ले लो ना। ये मैं मेरे दोस्तों को बता बता के थक गया, फिर भी उन्होंने नहीं लॉजिटेक अच्छा ब्रांड है करके वही लिया, तो वो अभी पछता रहे। कुछ दिनों के बाद आपको रियलाइज़ होगा कि आपने मेम्ब्रेन कीबोर्ड ही जो 500-700 रुपये को आता है, वही आपने 5000 को लिया। वाई? बिकॉज इट इज़ टैग्ड एज अ कंफर्ट कीबोर्ड। ओके, सो दैट इज़ नॉट अ कंफर्ट कीबोर्ड। हाँ, उसके कीज़ थोड़े सॉफ्ट है, लेकिन इंडीड इट इज़ अ मेम्ब्रेन कीबोर्ड, इट वोंट लास्ट एज लॉन्ग एज दिस। और आपको जो फील है वो फील भी नहीं मिलेगा मेम्ब्रेन कीबोर्ड में। सो अगर आप मैकेनिकल कीबोर्ड में इन्वेस्ट करना चाहते हो, सो दिस इज़ बेस्ट वैल्यू फॉर मनी। मेरा ये लॉन्ग टर्म रिव्यू है, और इस टाइम मैं कॉन्फिडेंटली कह सकता हूँ। बस थोड़े से आपको कॉन्स के साथ एडजस्ट करना पड़ेगा, दैट नो मल्टीमीडिया कीज एंड द बैटरी बैकअप इज़ नॉट सो गुड। अगर हाँ, इसमें एक एक्सपेरिमेंट मैं करने वाला हूँ, इसमें मैं ड्यूरासेल की बैटरी डाल के देखता हूँ। मेरा एक्सपेक्टेशन है इसके माउस के साथ कि ड्यूरासेल के बैटरी के साथ ये लॉन्ग टर्म अच्छे से चले। तो अगर आपको कंफर्ट चाहिए तो थोड़ा इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा ना, तो वो कर लो, बाद में आपको कोई दिक्कत नहीं है इस कीबोर्ड माउस में। ये एक बार आप कीबोर्ड माउस और एक अच्छा सा ऐसा हेडफोन ले लोगे, ये जावरा का हेडफोन है, 7000 रुपीज़ इसकी कॉस्ट है, लेकिन ये डेडिकेटेड टीम सर्टिफाइड है। कॉल लेने के लिए, म्यूट अनम्यूट करने के लिए, वॉल्यूम प्लस माइनस सब इस माउस में, सॉरी इस हेडफोन में है। ये हेडफोन का एडाप्टर है, ये USB वाला हेडफोन है गाइस, ये प्रीमियम हेडफोन है। सो अगर आप ये दोनों ले लोगे तो आपकी प्रोडक्टिविटी बहुत इंक्रीज होगी इफ़ यू आर वर्किंग फ्रॉम होम। दिस इज़ नॉट ईजी कीबोर्ड टू कैरी हेयर एंड देयर। ये आप ऑफिस को नहीं ले जा सकते क्योंकि बहुत ही हैवी कीबोर्ड है, और इसको मतलब लेके जाना सेंस भी नहीं बनता। सो दैट वाज माय रिव्यू। इफ़ यू हैव एनी क्वेश्चंस ड्रॉप योर कमेंट्स बिलो। मैं इसकी लिंक
डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से आप परचेस कर सकते हो। मैंने ये ऑफलाइन मार्केट से लिया था, लेकिन उस टाइम पे ये ऑनलाइन मार्केट में अवेलेबल ही नहीं था। फॉर्चुनेटली अभी TVS ने इसको ऑनलाइन मार्केट में लॉन्च किया है अमेज़ॉन पे, तो उसकी मैं लिंक डाल दूंगा आपको। एक ही लिंक है, अमेज़ॉन पे ही ये मिलता है, बाकी कहीं पर नहीं मिलेगा। सो आप यहाँ वहाँ मत ढूंढो, एग्जैक्टली सेम मॉडल परचेस करो उस लिंक से, तो आपको मिल जाएगा। सो दैट वाज माय रिव्यू फॉर दिस TVS प्लेटिना वायरलेस कीबोर्ड माउस। बहुत लोगों के ये रिक्वेस्ट थी, इसलिए मैंने ये रिव्यू बनाया है। मैंने सारे पॉइंट्स इसमें कवर कर लिए, फिर भी अगर कुछ पॉइंट रहता है तो प्लीज़ आप कमेंट करो, मैं हर एक कमेंट को रिप्लाई करता हूँ। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, प्लीज़ सब्सक्राइब, स्टे ट्यून्ड, लिव लाउड।